ये है स्नोरिंग कैप। आज मैं आपको बताऊंगी कि इसे पहनना कैसे है। ये जो ब्लैक पोर्शन है इसे इस तरीके से आपको आपकी चिन पे लगाना है और यहाँ पर वेल्क्रो लगा है, आपको आपके फेस के हिसाब से इसे यहाँ पर चिपकाना है। ये इतना टाइट होना चाहिए कि ताकि आप रात को स्नोर ना कर पाए। और बैक साइड पे भी वेल्क्रो लगा है, आपको इस तरीके से वेल्क्रो पे चिपकाना है। सी कितना आसान है इसे पहनना।